जल्दी से फरसा लेकर आ। अरे हाँ रीना, अभी आती हूँ। नहीं नहीं, मैं नहीं मारूंगी। अबे चट्टी, ये सब तुम्हारे से नहीं हो पाएगा। अब देख मैं कैसे इसको काटती हूँ। अरे मीना, पिग कहाँ भाग गया? ओ माय गॉड। अरे अब जाकर जल्दी से उसे पकड़ कर लेकर आओ। अरे तो तुम भी मेरे साथ चलो। बचाओ। अरे यार, ये क्या पड़ा हुआ है? ओ माय गॉड, ये तो एक मेढक है। अरे रीना देखो ना, मुझे क्या मिला है। अबे रीना, वो तो एक मरा हुआ मेढक है। अरे हाँ रीना, लेकिन अब मैं इस मेढक को फिर से जिंदा करूंगी। और फिर तुमको पता है, सरकार मुझे सम्मानित करेगी और मुझे करोड़ों रुपए भी देगी। अरे हाँ मीना, फिर तो ठीक है, चलो घर चलते हैं।